Today we are going to discuss last part of pharmacokinetic, that is excretion or elimination of drug. What is excretion of drug? Excretion is the passage out of systemically absorbed drugs, and drugs and their metabolites, they get excreted via different routes, and most important route is urine. And then feces, apart from the unabsorbed fractions, most of the drugs present in feces is derived from bile. And exhaled air is also another route. Gases and volatile liquids, especially general anesthetics like pyraldehydes and other alcohols, also get eliminated by lungs. Then saliva and sweat, these are of minor importance for drug excretion, but some drugs still get excreted via saliva and sweat. These are lithium, potassium iodide, rifampicin. And excretion of drug in milk is not important for the mother, but the suckling infant receives the drug. So you have to be very careful if you are going to administer a drug which is secreted into the milk and she is lactating mother, then you have to be careful. For most drugs, main channel of excretion is kidney, and the kidney is responsible for excreting all water soluble substances, and drugs get excreted through the kidney via glomerular filtration, tubular reabsorption and tubular secretion. And glomerular filtration, what will happen? Glomerular capillaries have pores larger than usual, and all non-protein bound drugs, whether lipid soluble or insoluble, they are presented to the glomerulus, will get filtered through this process. And then tubular reabsorption. This occurs by passive diffusion and depends on lipid solubility and ionization of the drug at the existing urinary pH. And lipid soluble drugs filtered at the glomerulus back diffuse in the tubular, because 99% of glomerular filtrate is reabsorbed. And in the tubular secretion, this is the active transfer of organic acids and bases by two separate classes of relatively non-specific transporters, which operate in the proximal tubules. Drug elimination can change in different ages, as in case of elderly people, normally what happen, there will be decrease in renal functions, there will be decreased blood flow to the kidneys and decreased glomerular filtration, and then decreased tubular secretion and decline in creatinine clearance. Then what will happen to the drugs which are administered to the elderly patients and they have renal excretion or elimination? There will be delayed renal excretion or delayed clearance of those drugs. And same is the case in neonates, because tubular transport mechanisms are not well developed at birth, and so as a result, what will happen? The duration of action of many drugs, especially penicillin, cephalosporins and aspirin, which are largely excreted through kidneys, it will get longer in neonates. Now we will discuss kinetics of elimination. The knowledge of kinetics of elimination of a drug provides the basis for, as well as serves to devise rational dosage regimes and to modify them according to individual needs. And there are three fundamental pharmacokinetic parameters, that are bioavailability, volume of distribution and clearance, which must be understood. Mainly there are two kinds of elimination. First is first order kind elimination, and then zero order elimination. What is the difference between first order elimination and zero order elimination? Mostly drugs will follow first order elimination.
What will happen in first order elimination? A constant fraction of drug is eliminated per unit time. And while in case of zero order elimination, a constant amount of drug is eliminated per unit time. For further explanation of these two kinds of elimination kinetics, we will go to next slide. जी, what will happen in first order elimination? मैंने आपको बताया कि mostly drugs will follow first order kinetics of elimination. अब इसमें ये देखें कि constant proportion of drug जो है वो eliminate excrete हो रही है body से, कि अगर उसकी half life suppose करें कि 1 hour है, 1 hour के बाद जो है अगर 100 मिलीग्राम आपने drug administer की थी तो 1 hour के बाद कितनी रह गई है? 50 मिलीग्राम, 50% को छोड़ दें इस वक्त, आप इसको मिलीग्राम अगर समझ रहे हैं, ठीक है, 50% ड्रग रह गई या 50 मिलीग्राम रह गई. एंड आफ्टर एन अदर हाफ लाइफ व्हाट विल हैपन? अब उस 50 का 50% जो है वो रह जाएगा, यानी 50 का 50% कितना हो गया? 25. नाउ 25 मिलीग्राम. अब उससे नेक्स्ट हाफ लाइफ में क्या होगा कि 12.5 रहेगी, यानी कि एक कॉन्स्टेंट प्रपोर्शन ऑफ ड्रग इज गेटिंग एक्सक्रीटेड. अब चाहे आप डोज ड्रग की बढ़ा दें लेकिन फिर भी एक कॉन्स्टेंट प्रपोर्शन ऑफ ड्रग विल गेट एक्सक्रीटेड ओवर अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ टाइम. व्हाट इज एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग? एक्सक्रीशन इज द पैसेज आउट ऑफ सिस्टेमिकली अब्सॉर्ब ड्रग्स एंड यू नो ड्रग्स एंड देयर मेटाबोलाइट्स दे गेट एक्सक्रीटेड वाया डिफरेंट रूट्स एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट रूट इज यूरिन. And then feces, apart from the unabsorbed fractions, most of the drugs present in feces is derived from bile. And exhaled air is also another route. Gases and volatile liquids, especially general anesthetics like pyraldehydes and other alcohols also get eliminated by lungs. Then saliva and sweat, these are of minor importance for drug excretion, but some drugs still get excreted via saliva and sweat. These are lithium, potassium iodide, rifampicin. And excretion of drug in milk is not important for the mother, but the suckling infant receives the drug. So you have to be very careful if you are going to administer a drug which is secreted into the milk and she is lactating mother, then you have to be careful. जी, ज़ीरो ऑर्डर काइनेटिक्स मोस्टली कौन सी ड्रग्स करती हैं फॉलो? उसके लिए मैंने एक नमोनिक बना दी है. पी पी इज़ आपको पता है कि मटर का दाना, वो भी राउंड होता है और ज़ीरो भी राउंड है. तो उसमें पी में पी इज़ फॉर फेनिटोइन, ई फॉर एथानॉल एंड ए फॉर एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड. ठीक है, फॉर फर्दर क्लेरिफिकेशन बिटवीन दीज टू काइनेटिक्स ऑफ एलिमिनेशन, मैंने ये दोनों ग्राफ्स इकट्ठे रख दिए हैं ताकि आपके लिए और ज़्यादा क्लियर हो जाएं चीज़ें. फर्स्ट ऑर्डर एलिमिनेशन में क्या है कि 5 यूनिट्स है. अब अगर सपोज करें इसका 50% जो है हर आर के बाद जो है एक्सक्रीट हो रहा है, तो 5 यूनिट्स का बाकी रह जाएगा 2.5. 2.5 का हाफ होगा 1.25, यानी हर हाफ लाइफ के बाद जो है उसका 50% एक्सक्रीट हो रहा है. कॉन्स्टेंट प्रपोर्शन ऑफ ड्रग इज़ गेटिंग एलिमिनेटेड पर यूनिट ऑफ टाइम. और ज़ीरो ऑर्डर एलिमिनेशन में क्या हो रहा है कि कॉन्स्टेंट अमाउंट इसमें जो है एक्सक्रीट या एलिमिनेट हो रही है. इसमें ये देखिए, अगर 2.5 यूनिट्स हो रहे थे तो दूसरी हाफ लाइफ के बाद भी 2.5 यूनिट्स है, फिर 2.5 यूनिट्स है, यानी एक कॉन्स्टेंट अमाउंट ऑफ ड्रग इज़ गेटिंग एक्सक्रीटेड. क्योंकि इतने एंजाइम्स हैं ही नहीं कि अगर आपने 100 मिलीग्राम की बजाय 200 मिलीग्राम ड्रग दे दी है, तो उस ड्रग के एंजाइम्स इतने थे ही नहीं कि उसका जो है वो 50% या 40% जो है पर यूनिट ऑफ टाइम जो है एक्सक्रीट करते. इसमें एक कॉन्स्टेंट अमाउंट ही जो है एक्सक्रीट होगी. जी, व्हाट इज़ हाफ लाइफ? इट इज़ द टाइम रिक्वायर्ड टू चेंज द अमाउंट ऑफ ड्रग इन बॉडी बाय 1/2, और इन सिंपल वर्ड्स इट इज़ द टाइम रिक्वायर्ड टू रिड्यूस द अमाउंट ऑफ ड्रग टू हाफ ऑफ इट्स इनिशियल कंसेंट्रेशन. इसको हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? उसका फॉर्मूला है 0.7 इंटू वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन एंड क्लियरेंस. तो इसका मतलब है कि हाफ लाइफ को जो फैक्टर्स मेनली अफेक्ट करते हैं, दैट इज़ वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन
एंड क्लियरेंस। अगर वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ज़्यादा होगा तो हाफ लाइफ ज़्यादा होगी, अगर क्लियरेंस जो है वो ज़्यादा होगी तो हाफ लाइफ विल गेट रिड्यूस्ड, ठीक है। और हाफ लाइफ इज इंक्रीज्ड बाय डिक्रीज्ड रीनल और हिपेटिक ब्लड फ्लो। जाहिर है अगर रीनल या हिपेटिक ब्लड फ्लो कम होगा तो यही तो हमारे मेन एक्सक्रीटिंग ऑर्गन्स हैं, तो उसकी वजह से क्या होगी कि कंसेंट्रेशन ऑफ ड्रग विल गेट इंक्रीज्ड इन द बॉडी। अगर रेट ऑफ मेटाबॉलिज्म कम हो गया है तो अगेन कंसेंट्रेशन इन प्लाज्मा विल गेट इंक्रीज, तो उसको टाइम लगेगा रिड्यूस होने में, तो हाफ लाइफ विल गेट इंक्रीज्ड। अगर रीनल एक्सट्रैक्शन रेशियो डिक्रीज हो जाती है देन अगेन हाफ लाइफ विल गेट इंक्रीज्ड। जी व्हाट विल हैपन इन फर्स्ट ऑर्डर एलिमिनेशन, मैंने आपको बताया कि मोस्टली ड्रग्स विल फॉलो फर्स्ट ऑर्डर काइनेटिक्स ऑफ एलिमिनेशन। अब इसमें ये देखें कि कॉन्स्टेंट प्रपोर्शन ऑफ ड्रग जो है वो एक्सक्रीट हो रही है बॉडी से, कि अगर उसकी हाफ लाइफ सपोज करें कि 1 आवर है, 1 आवर के बाद जो है अगर 100 मिलीग्राम आपने ड्रग एडमिनिस्टर की थी तो 1 आवर के बाद कितनी रह गई है, 50 मिलीग्राम। 50% को छोड़ दें इस वक्त, आप इसको मिलीग्राम अगर समझ रहे हैं, ठीक है, 50% ड्रग रह गई या 50 मिलीग्राम रह गई। एंड आफ्टर एन अदर हाफ लाइफ व्हाट विल हैपन, अब उस 50 का 50% जो है वो रह जाएगा, यानी 50 का 50% कितना हो गया, 25, नाउ 25 मिलीग्राम। अब उससे नेक्स्ट हाफ लाइफ में क्या होगा कि 12.5 रहेगी, यानी कि एक कॉन्स्टेंट प्रपोर्शन ऑफ ड्रग इज गेटिंग एक्सक्रीटेड। अब चाहे आप डोज ड्रग की बढ़ा दें लेकिन फिर भी एक कॉन्स्टेंट प्रपोर्शन ऑफ ड्रग विल गेट एक्सक्रीटेड ओवर अ स्पेसिफिक पीरियड ऑफ। स्टेडी स्टेट कंसेंट्रेशन में क्या होता है कि स्टेडी स्टेट अचीव होती है कि अगर हम 100 मिलीग्राम जो है वो एडमिनिस्टर कर रहे हैं, 100 मिलीग्राम इज गेटिंग एक्सक्रीटेड आउट ऑफ द बॉडी और 100 मिलीग्राम ही जो है वो प्लाज्मा कंसेंट्रेशन है, तब हम कहेंगे कि पेशेंट हैज अचीव स्टेडी स्टेट कंसेंट्रेशन ऑफ दैट ड्रग, ठीक है। और आफ्टर हाउ मेनी हाफ लाइफ वी कैन अचीव स्टेडी स्टेट, आफ्टर 4 हाफ लाइफ्स। When constant dose of a drug is repeated before the expiry of 4 half-lives, it would achieve higher peak concentration. Why? Because some remnant of the previous dose will be present in the body. And this continues with every dose until progressively increasing rate of elimination, which will increase with the passage of time. And it will balances the amount administered over the dose interval. अब इसमें आप ये देखें कि अगर हमने 100 मिलीग्राम जो है वो ड्रग स्टार्ट की है, ड्रग की इन्फ्यूजन, और ये अगर हमारी एक हाफ लाइफ है, एक हाफ लाइफ के बाद जो है उसकी कंसेंट्रेशन जो है बॉडी के अंदर 50 मिलीग्राम रह गई है, ठीक है। अब 50 मिलीग्राम थी, देन अगेन आपने जो है 100 मिलीग्राम एडमिनिस्टर कर दी है, तो अब टोटल कंसेंट्रेशन कितनी हो गई, 50 मिलीग्राम आपकी हाफ लाइफ के बाद यानी 50% रह गई थी, आपने 100 मिलीग्राम दोबारा से आपने डोज दे दी है तो 150 मिलीग्राम हो गई। अब अगली हाफ लाइफ के बाद 150 का हाफ कितना होगा, 75 मिलीग्राम। अब 75 मिलीग्राम आपकी हाफ लाइफ के बाद 75 मिलीग्राम प्लाज्मा कंसेंट्रेशन थी, अगेन आपने अगली डोज दे दी 100 मिलीग्राम की, तो फिर 175 मिलीग्राम हो गई। अब 175 मिलीग्राम का एक हाफ लाइफ गुजरने के बाद उसकी कंसेंट्रेशन जो है वो कितनी हो गई है, वो भी अराउंड 90 मिलीग्राम के करीब हो गई, ठीक है। अब फिर दोबारा जब आपने दी है अगली डोज तो तकरीबन आपकी 97 के करीब रह जाती है, तो अराउंड 4 हाफ लाइफ्स के बाद, यानी 100 तो नहीं, 100 के करीब कह सकते हैं कि हमने प्लाज्मा कंसेंट्रेशन अचीव कर ली है, तो हम क्या कहेंगे कि स्टेडी स्टेट कंसेंट्रेशन इज अचीव्ड इन 4 हाफ लाइफ्स। अच्छा, जिस तरह स्टेडी स्टेट कंसेंट्रेशन हमने 4 हाफ लाइफ्स के बाद अचीव की थी, इसी तरह कंप्लीट एलिमिनेशन और एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग भी तकरीबन हम 4 हाफ लाइफ्स के बाद अचीव करते हैं। जैसे अगर 100 मिलीग्राम आपने दिया, एक हाफ लाइफ के बाद जो है वो 50 मिलीग्राम रह गई, फिर 50 मिलीग्राम जो है दूसरी हाफ लाइफ के बाद जो है 25 मिलीग्राम रह गई, 25 मिलीग्राम तीसरी हाफ लाइफ के बाद 12.5 मिलीग्राम रह गई, अब 12.5 मिलीग्राम जो है वो चौथी हाफ लाइफ के बाद जो है वो 6.25 के करीब रह गई, ठीक है ना।
तो इसका मतलब है कि 4 हाफ लाइफ इसकी तकरीबन कंप्लीट एलिमिनेशन में चाहिए और 4 हाफ लाइफ इसको स्टेडी स्टेट, स्टेडी स्टेट के कॉन्स्टेंट कंसेंट्रेशन ऑफ ड्रग अचीव करने के लिए चाहिए। इन दिस लेक्चर वी हैव लर्न अबाउट एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग एंड डिफरेंट रूट्स ऑफ एक्सक्रीशन एंड व्हाट आर द काइनेटिक्स ऑफ एलिमिनेशन एंड डिफरेंट फैक्टर्स विच वर इफेक्टिंग हाफ लाइफ ऑफ ड्रग, एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग एंड स्टेडी स्टेट कंसेंट्रेशन ऑफ ड्रग।